Good morning, good afternoon and good evening to all of you. जो इस वीडियो को जब देखे for that at that particular time it's good good good. I hope सबके लिए सब चीज अच्छा ही चल रहा है. एक्सपेक्ट करता हूँ, आशा करता हूँ सब तंदुरुस्त है, फिट है, फाइन है एंड इम्यूनिटी बूस्ट हो चुका है, एकदम हार्ड इम्यूनिटी है. Well, let's deal with a new concept. Today, we're going to deal with the concept of syllabus reduced 25%, जिसका बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे हम. वो महाराष्ट्र बोर्ड ने रिलीज कर दिया है बच्चों. But बिल्कुल, it looks like a budget. जो 20 लाख करोड़ का प्लान फॉर अ पब्लिक, बहुत बड़ा अनाउंसमेंट, बट लेकिन बेनिफिट कुछ ज्यादा दिखाई नहीं दिया बच्चों. बिल्कुल उसी तरह आपका सिलेबस रिडक्शन है. आज मैं डील करता हूं ओनली विद द कॉन्सेप्ट ऑफ सिलेबस रिडक्शन. It's a PDF pic which is given on press released by Maharashtra board, PDF file where they specified that standard 12 commerce subject bookkeeping accountancy academic year 2020-21. The whole reduction of 25% is listed out through 14 points. 14 points ke through list out kiya hua. From point number 1 to 10, point number 1 to 10, it's only that they have eliminated activity box. Bacho, activity box, jab koi topic complete hota hai na, to extra work diya hota hai as a remark, jo normally bache karte nahi hai. Some colleges used to ignore it. जो चीज ऐसे भी कॉलेज इग्नोर करती थी, बच्चे इग्नोर करते थे, महाराष्ट्र बोर्ड ने उसी को इग्नोर कर दिया फ्रॉम योर सिलेबस. आई विल शो इट वन बाय वन. पॉइंट नंबर 1, इंट्रोड्यूसिंग टू पार्टनरशिप एंड पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट. एक्चुअली देयर इज अ मिस्टेक ऑफ पेज नंबर व्हिच इज गिवन देयर, 164 दिया, बट एक्चुअली इट्स अ पेज 62. पेज नंबर इज 62 एंड activity box at the end of topic. जैसे आपके सामने page number 62 which is related with partnership final account. Activity box है, मैं read करता हूँ उधर क्या लिखा. Visit a partnership firm and study the management of the firm and write a report on it. Second point, write a report on procedure of registration and partnership firm under Indian Partnership Act 1932. Visit chartered accountant's office and understand the process of finalization of partnership account and filing of income tax return. बच्चों, ये ऐसा activity है जो कुछ colleges बच्चों से करवाते हैं, कुछ colleges नहीं करवाते. महाराष्ट्र बोर्ड ने बोल दिया कि ये 3 पॉइंट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि कोविड पैंडेमिक सिचुएशन चल रहा है. This will reduce your burden. This will reduce your burden. Pata nahi to what extent this will going to reduce your burden. Now let's move towards point number 2. Accounts of not for profit concern. Page number 124. This is page number 124. Usme bhi activity box hi hai bachcho. Usko self study karne ko bola. College mein koi padhane wale nahi hai. College mein koi padhane wale nahi hai. Kya tha point? Visit any Mahila Bachat Gat and study the procedure of maintaining accounts and write a report on the same. Uske baad, visit any school or junior college and study the income expenditure account and balance sheet. Third point hai, visit any cooperative housing society and understand the procedure of accounting. Itna bada bada kaam aapko delete kar diya, ab karne ki zarurat nahi hai. Self study karo.
Next, point number 3 relates with the topic admission of partner, page number 167. Here also they have ignored activity. Bola self study karo. Kya likha activity mein? Find out the reason for evaluation of assets and liabilities at the time of admission of a partner. Visit any bank and inquire about the procedure of changes in signature of partnership due to admission of partner. एक्स्ट्रा काम था, आपको फील्ड वर्क दिया गया था, वो एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी है, वो इग्नोर कर दिया गया, दैट इज अ मैटर डिलीटेड फ्रॉम योर सिलेबस. नेक्स्ट पॉइंट नंबर 4 रिलेट्स विद अ टॉपिक रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर. देयर आल्सो ऑन पेज नंबर 186 पेज नंबर 186 एक्टिविटी बॉक्स इज देयर. Visit to partnership firm, collect the procedure of retirement and calculate retiring partner's share of goodwill. बहुत challenging concept रहता है बच्चों. अगर field work और ऐसा study college आपको दे दे. Visit any lawyer office and obtain the procedure of preparation of new partnership deed after retirement of an existing partner. ऐसे activity करने से मना कर दिया. Next. Point number 5, death of partner, page number 205. There also, activity box, they declared it as you should do self-study. Kya likha activity box mein dekho? Collect the information of deceased partners, claim from any chartered accounts, visit life insurance company and find out the procedure for obtaining joint life policy for partners and also study the process of settlement of claim in case of death of partner. Next, topic number 6, dissolution of partnership firm, page number 250. Same activity is given there. Chartered accountancy ka office visit karne ko bola. Next, topic number 7, bill of exchange, page number 308. There also they have given you activities और बोला है कि activities self study करो, college में कुछ भी इस पर discussion नहीं चलेगा. Next, topic number 8 relates with issue of shares, page number 343 से activity box omit कर दिया गया है. Then chapter number 9, analysis of financial statement, page number 380 एक्टिविटी बॉक्स कुछ एनुअल रिपोर्ट्स न्यूज़पेपर से निकालने को बोले थे, बैलेंस शीट्स, फाइनल अकाउंट्स ऑफ कंपनी जो न्यूज़पेपर में पब्लिश होते हैं उनके रेशियोज कैलकुलेट करने को बोले थे, वो सब एक्टिविटी डिलीट हो चुका है बच्चों. नाउ इट विल नॉट गोइंग टू बी अ पार्ट ऑफ योर सिलेबस, बट दीज ऑल डिलीशंस आर ओनली फॉर एकेडमिक ईयर 20 एंड 21. करंट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है, दिस विल नॉट गोइंग टू रिमेन कंटिन्यू फॉर नेक्स्ट ईयर, उसके बाद भी ऐसा नहीं है बच्चों. नाउ चैप्टर नंबर 10, कंप्यूटर इन अकाउंटिंग. एक्चुअली इफ आई सेज अबाउट पॉइंट नंबर 10, कंप्यूटर इन अकाउंटिंग को पूरी तरीके से हटा दिया गया है बच्चों. व्हाट दे हैव शोन इफ यू विल कंपेयर विद पॉइंट नंबर 14 ऑल्सो, थोड़ा पॉइंट नंबर 14 और 10 दोनों को साथ में देखो. 14 में ऐसा लिखा है, पेज नंबर 381 कंप्यूटर इन अकाउंटिंग, पेज नंबर 381 कंप्यूटर इन अकाउंटिंग टू पेज नंबर 390 टिल देयर एक्सरसाइज, और आई कैन से जो टेक्सुअल पार्ट है वो जहां पर खत्म हो रहा है ना वहां तक सब ओमिट कर दिया उन्होंने. आपको कुछ भी इसमें से कंप्लीट नहीं करना. इन शॉर्ट आई कैन से दैट कंप्यूटर अकाउंटिंग से हो सकता है तो कुछ मल्टीपल चॉइस ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन आ सकते हैं, बट उसमें से कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा. ये टॉपिक आई कैन से दैट नियर अबाउट मोर देन 70-80% इसको डिलीट कर दिया गया है बच्चों. नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं. नाउ पॉइंट नंबर 11, रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर. देर आर फ्यू टॉपिक्स अदर लाइक 3 टॉपिक्स दे हैव कंसीडर्ड, पॉइंट नंबर 11, 12 एंड 13.
फ्रॉम देयर जो सॉल्व्ड सम्स टेक्स्ट बुक्स में दिए हुए हैं ना उसको इग्नोर करने को बोला. मतलब इन शॉर्ट सॉल्व्ड सम्स रेफर मत करो, अनसॉल्व्ड प्रॉब्लम्स जो दिए हैं वो आपको डील करना पड़ेगा. लाइक पॉइंट नंबर 11 रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर, क्या लिखा है वहां पर, पेज नंबर 168 टू पेज नंबर 182. पेज नंबर 168 इज अ पेज फ्रॉम वेयर रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर टॉपिक इज स्टार्टिंग एंड पेज नंबर 182 इज अ पेज वेयर सॉल्व्ड सम्स एंड्स. मींस आफ्टर पेज नंबर 182 व्हाटएवर अनसॉल्व्ड क्वेश्चंस आर गिवन उसी में से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे. बच्चों क्लियर कर दिया उन्होंने वन टाइप ऑफ इंपॉर्टेंस दे हैव गिवन यू कि जो भी क्वेश्चंस रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर से आएंगे वो सब एक्सरसाइज में दिए हुए सम्स प्रैक्टिस करने के बाद ही होगा. इज इट क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट नंबर 12 बिल ऑफ एक्सचेंज, ये भी बिल्कुल वैसा ही है बच्चों. पेज नंबर 251 to 300, पेज नंबर 251 इज द पेज फ्रॉम वेयर बिल्स ऑफ एक्सचेंज टॉपिक स्टार्ट्स एंड पेज नंबर 300 इज द पेज वेयर सॉल्व्ड सम्स एंड्स. मींस इन शॉर्ट एक्सरसाइज में जो दिए हुए कॉन्सेप्ट्स है वो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स जो भी होगा वो इंपॉर्टेंट है फ्रॉम योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. नेक्स्ट पॉइंट नंबर 13 एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट. एक्चुअली ड्यूरिंग करंट ईयर एज इट वॉज ए न्यू सिलेबस व्हेन इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड, ड्यूरिंग करंट ईयर ये जब टॉपिक इंट्रोड्यूस हुआ ना इसका वेटेज बढ़ा दिया बच्चों. इनिशियली ओनली थियरी एस्पेक्ट ही पूछा जाता था बट फ्रॉम करंट ईयर दे हैव डिसाइडेड दैट दे विल गोइंग टू आस्क यू सम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स ऑल्सो. एक करंट ईयर से डिसाइड हो गया था कि कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स भी पूछेंगे तो उन्होंने क्या किया, पेज नंबर 344 से लेकर 344 इज अ पेज फ्रॉम वेयर एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्टार्ट्स एंड 374 इज अ पेज वेयर सॉल्व्ड प्रॉब्लम एंड्स. मतलब इसके बाद जो एक्सरसाइज में दिए हुए क्वेश्चंस है वही सम्स आपको करना है. एक्चुअली बच्चों बेनिफिट्स नहीं के बराबर है, रिडक्शन नहीं के बराबर है. जब तक मैं आपको सॉल्व्ड सम या थियरी एस्पेक्ट्स नहीं पढ़ाओ तो एक्सरसाइज का सम करना पॉसिबल नहीं है. तो 25% रिडक्शन इन सिलेबस इज जस्ट लाइक अ बेनिफिट है लेकिन दिखाई नहीं दे रहा. करना सब कुछ वैसे ही है जैसे पहले करते थे. हाँ अगर कुछ है कम हुआ तो दैट इज कंप्यूटर इन अकाउंटिंग वाला टॉपिक कम हुआ है बच्चों. ठीक है